खुला तो होना चाहिए, वैसा हमको लग रहा है, बट देखिए अब क्या होता है। यहीं से हम कुछ कह नहीं सकते हैं। अरे चाचा पाला है, क्योंकि उसका पूरा क्या बोलते हैं तार निकल जा रहा है। टायर होगा अपोलो अल्फा H1, वही ना चाहिए, बेटे चाहिए, बाप ने। हाँ, हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग वंस अगेन। तो आप सभी का स्वागत है मेरे एक और नए फ्रेश ब्लॉग में। तो आज का दिन शायद से वेडनेसडे है, हमको भी ढंग से याद नहीं है। वैसे कुछ भी दिन हो उससे मैटर नहीं करता है। और हमको अपना रियर का टायर चेंज करवाना है, क्योंकि उसका पूरा क्या बोलते हैं तार निकल जा रहा है। अगर मेरे पास क्लिप होगा तो आप लोग हम दिखा देंगे, वरना रुक के दिखाएंगे। तो अभी सबसे पहले टायर डलवाने चलते, उसके बाद लास्ट में सबसे लास्ट में फ्यूल अप करवाएंगे, क्योंकि अभी इतना तो फ्यूल है कि हम वहाँ पहुँच सके। और अभी हम जसपुर रोड में, और हमको सीसे रोड साइड जाना होगा। सीसे रोड या फिर पालकोट रोड साइड जाएंगे, देख लेंगे, एक दो शॉप विज़िट कर देंगे, जहाँ पे अवेलेबल रहेगा वहीं पे चेंज करवा लेंगे। अब गर्मी आ जा रहा है तो हल्का हल्का गर्मी लग रहा है अभी से। बस शॉप खुला हो, क्योंकि आज होली का नेक्स्ट डे है, मतलब बासी वाला होली का दिन है। तो आज बस बंद ना हो, क्योंकि हमको कहीं निकलना है, और निकलने से पहले टायर चेंज करवा लेंगे तो मेरे लिए बेटर रहेगा। कहीं काम से ही जाना है, वैसे ब्लॉग शूट नहीं करेंगे। काफ़ी दिन से हम बनाए नहीं थे, तो सोचे शूट कर लेते हैं आप लोग के लिए। खुला तो होना चाहिए, वैसा हमको लग रहा है, बट देखिए अब क्या होता है। यहीं से हम कुछ कह नहीं सकते हैं। अरे चाचा पार हो जाइए। खुलने का टाइम तो है 9:51 हो रहा है। वैसे 10 मिनट मेरा बाइक का घड़ी फास्ट है। खुल तो जाना चाहिए, अगर नहीं खुला होगा तो 5-10 मिनट देख लेंगे, वरना फिर मेरे पास कुछ ऑप्शन नहीं है, नेक्स्ट डे आना पड़ेगा। पालकोट रोड साइड चल के देखते हैं। हम एक बार अपना बाइक का अलाइनमेंट भी चेक करवा लेंगे। हमको पीछे से टेल साइड से लगता है वोबल हो रहा है टाइप से, ऐसे ऐसे। कम स्पीड में नहीं होता है, वैसे 80-90 में होता है। हमेशा तो नहीं होता है, बट क्या बोल रहे हो जाता है कभी कभी। यहाँ पे एक शॉप है, वहाँ पे जाके पूछ लेते हैं है कि नहीं। वैसे हमको उम्मीद तो नहीं है, क्योंकि आया था कुछ दिन पहले, तब तो नहीं था। बाइक को यहीं पे लगा देते हैं और अंदर चलते हैं। टायर होगा अपोलो अल्फा H1, वही ना चाहिए, बेटे चाहिए, बाप ने। हाँ, हमको लगा आ गया होगा बोल के पूछना है। यही मज़ा आता है ना, इसी को यूज़ करते हैं तो यही मज़ा आता है, इसी को यूज़ करते हैं तो। खैर वो बात तो है, बट अभी के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ पे तो नहीं है जैसा कि हमको लगा था। अब उधर बहरा टोली साइड चलते हैं। वैसे
वैसे अपोलो का ही खुला है, वेराटोली साइड तो नया खुला है। अब जल्दी से उधर पहुंचते हैं। और मैं आगे चल के आप लोग से बात करते हैं इसको ओवरटेक करके। तो हम कहाँ पे थे, मेरा जो टायर है ना वो पूरा प्रॉपरली ख़त्म नहीं हुआ है, बस क्या बोले बीच से तार निकल गया और साइड में अभी भी टायर का लाइफ काफ़ी ज़्यादा बाकी है। बट क्या कर सकते हैं, बीच से ख़त्म हो गया तो हमको चेंज करवाना पड़ेगा। एक बार हमको अपना अलाइनमेंट चेक करवाना होगा। अगर अलाइनमेंट भी सही है तब तो हमको आइडिया नहीं है क्या दिक्कत है क्या नहीं। यहाँ से ज़्यादा दूर तो नहीं होना चाहिए, वैसे हम भी नहीं देखे हैं, नया ही खुला है। आप पहुँच गए अपोलो टायर्स। पीछे देख लेते हैं, पीछे तो खाली ही है। ले भाई हो गया सीट बंद है। आज खुलेगा कि नहीं यार, पूछ लेते हैं। ये टायर दुकान नहीं खुलेगा क्या आज, कि लेट से खुलता है? आज हो गया था, आज आएगा लेकिन थोड़ा सा। अच्छा एक बार पूछ दीजिए ना। घर गया था, क्या चीज़? घर गया था, हमको लगता है कि आज नहीं आएगा। आना रहता है ना तो एकदम सुबह तक आ जाता है। कौन रखा है? पिछला टायर अपोलो अल्फा H1। सबसे सस्ता वही है। हेलो, कल आएगा। कल? आज आएगा। तो भाई अपने साथ सीन हो चुका है। आज तो खुलने से रहा, जो है वो छुट्टी होली मनाने गया था अपना गांव घर जो भी है, तो आज तो खुलने से रहा। अब कैसे करते हैं देखते हैं हम। यहाँ पे पूछ लेते हैं। टायर यहाँ तो दिख रहा है, मिल जाएगा। हाँ कितना लग जाएगा? कितना लग जाएगा रेट? कौन वाला देखो? अपोलो अल्फा H1 ही चाहिए। 6000 देना, फिर थोड़ा कम नहीं करिएगा? कर देंगे। कितना? 8 कर दीजिए ना। 8 कर दीजिए। कितना? 5800। 5800 बहुत कम हो जाएगा। देखिए ना भैया, हो जाएगा, आप ही से तो लगवाते हैं। करके हम 5900 दे देना। चलो हल्का सा कम देखिए, हो जाएगा ना। हाँ रेट जानता, भागने लगा ना। हाँ वो तो जान रहे हैं। तो जैसा कि हम बोल रहे थे, हमारा टायर का हालत कुछ ऐसा है, पूरा तार निकल गया है। साइड से उतना नहीं घसा है, लेकिन बीच से पूरा तार निकल गया है। आ गया ना? हाँ आया ना?
तो टायर तो चेंज करवा दिए हम लोग फाइनली, जाके फ्यूल अप करवाते हैं फिर घर निकलेंगे। तो ये जितना भी काम था सारा कुछ हो ही गया है, अब बस फ्यूल अप करवाना बाकी है। तो चलिए आज का ब्लॉग के लिए बस इतना ही रहेगा।